नमस्कार, स्वागत है आप सबका इस चैनल पे। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज का जो टॉपिक है हमारा हार्ट साउंड के बारे में है। इसमें हम लोग जानेंगे हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस होते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का टॉपिक। देखिए, जो हार्ट साउंड होता है हमारा वो 4 प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? टोटली 4 प्रकार का होता है। ये मैं पहले हार्ट को ड्रॉ करता हूँ और आपको बताता हूँ ये कैसे प्रोड्यूस होता है। देखिए, ये जो हमारा हार्ट है ये 2 वेंट्रिकल्स होते हैं, 2 आर्टरियम होते हैं और यहाँ पे एक वाल्व लगा होता है और यहाँ पे भी एक वाल्व लगा होता है। मेनली जो हमारा हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है वो प्रोड्यूस होता है हमारे क्लोजर पे, यानी कि वाल्व जब बंद होते हैं तब। इसमें हमने 2 वाल्व आपको शो कर दिए है, दिखा दिए है और 2 वाल्व्स की ज़रूरत है। ये देखिए, ये जो हमारे हार्ट का स्ट्रक्चर है इसमें ये RA है राइट एट्रियम और ये है RB राइट वेंट्रिकल और ये है LA और ये है LV लेफ्ट वेंट्रिकल। मेनली जो हमारा मेन जो वाल्व्स हैं वो 4 हैं जो कि क्लोज और ओपन होती है और ब्लड को फ्लो होने में डायरेक्शन देती है। जैसे ये जो हमारा वाल्व है इसमें ब्लड RA से RB में आता है, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आता है और ये जो हमारा वाल्व है इसके थ्रू LA से LV में ब्लड आता है। फिर जो RA से RB में ब्लड आता है वो ब्लड जो है हमारा RB से निकल के कहाँ जाता है? पल्मोनरी वाल्व में, पल्मोनरी आर्टरी में जाता है और ये वाल्व कौन सा हो गया? पल्मोनरी। और जो ऑर्टा से ब्लड निकलता है वो कहाँ जाता है? हमारा बाहर पूरे ब्लड में सप्लाई होता है। तो आपने ये देखा कि कौन कौन से वाल्व से कहाँ कहाँ ब्लड जाता है। तो ये जो हमारा वाल्व है, पहला वाल्व है, ये है हमारा TB ट्राइकस्पिड वाल्व और ये दूसरा वाल्व कौन सा है? MV माइट्रल वाल्व। ये कौन सा वाल्व है? PB पल्मोनरी वाल्व। ये कौन सा वाल्व है? एओर्टिक वाल्व AOV एओर्टिक वाल्व। जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस होने का जो कारण है वो देखिए मेन रूप से यही है। ये जो 4 है इन्हीं की वजह से 2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है जो कि मेन होते हैं। हार्ट साउंड हमारे कितने होते हैं? 4 होते हैं टोटल। पहला जो हार्ट साउंड है जिसे हम लोग फर्स्ट हार्ट साउंड बोलते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है? फर्स्ट हार्ट साउंड हमारा प्रोड्यूस होगा ट्राइकस्पिड और माइट्रल वाल्व के क्लोजर पे, यानी कि जब ये सिस्टोल करेगा, वेंट्रिकल सिस्टोल करेगा उस समय होता है। तो ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है उसमें क्या होता है? ये ट्राइकस्पिड और माइट्रल वाल्व दोनों को मिला करके एक वाल्व के रूप में नाम दिया गया है AV वाल्व, यानी कि आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व। लिखते नहीं है, बस ऐसे ही समझते हैं, आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व, क्योंकि इसमें हमें शो करना है कौन कौन सा इसमें आता है? MV प्लस TB, यानी कि माइट्रल और ट्राइकस्पिड मिला के कौन सा हमारा वाल्व होता है? आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व होता है, जिसके क्लोजर पे किस टाइम पे? क्लोजर पे। क्लोजर पे क्या होता है? क्लोजर पे हमारा हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसे हम लोग LUB लब। फर्स्ट हार्ट साउंड को क्या बोलते हैं हम लोग? लब। फर्स्ट हार्ट साउंड क्या होता है हमारा? लब। और जो हमारा सेकेंड हार्ट साउंड होता है, फर्स्ट हार्ट साउंड तो हमने समझ लिया, सेकेंड हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड क्या होता है? देखिए, 2 वाल्व्स के बारे में हम लोगों ने जान लिया कि वो क्लोज होंगे तभी साउंड प्रोड्यूस होगा। सेकेंड पल्मोनरी वाल्व और एओर्टिक वाल्व, ये है पल्मोनरी, ये है एओर्टिक। इन दोनों के क्लोजर पे जब ये दोनों बंद होते हैं तब जाके हमें क्या सुनाई देता है? सेकेंड हार्ट साउंड। तो
इनके क्लोजर पे इनका नाम एक मिलाकर के नाम क्या बनाया गया है, सेमी ल्यूनर वाल्व। इन दोनों को क्या मिला के बनाया गया, सेमी ल्यूनर वाल्व, जिसमें क्या आता है, पल्मोनरी वाल्व प्लस एओर्टिक वाल्व। एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व दोनों मिला के क्या बनाते हैं, जब दोनों का क्लोजर होता है तो एक साउंड प्रोड्यूस होता है, जिस साउंड को हम लोग क्या बोलते हैं, DUB, यानी कि डब। लब और डब दो साउंड हमारे मेनली प्रोड्यूस होते हैं, इन्हीं का केवल नाम दिया गया है, अभी तक तीसरे और चौथे का नाम नहीं दिया गया है। तो मेन रूप से कौन कौन से हमारे हार्ट साउंड हो गए, दो हार्ट साउंड हो गए, लब और डब। फर्स्ट वाला लब, दूसरा वाला डब। इनके किसके क्लोजर पे बंद होता है, क्लोजर पे ये आवाज़ प्रोड्यूस होता है। जो लब है वो माइट्रल और ट्राइकस्पिड यानी कि एवी वाल के, आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वाल के क्लोजर पे सुनाई देता है, और जो सेकेंड हार्ट साउंड है वो हमारा सेमिल्यूनर वाल यानी कि पल्मोनरी और एओर्टिक वाल के क्लोजर पे सुनाई देता है। आप सोच रहे होंगे कि क्लोजर पे ही क्यों। देखिए, जैसे हम लोग एक दरवाजे की बात करें, दरवाज़ा जब भी एक बंद होता है, दरवाज़ा बंद होता है तब आवाज़ आता है, दरवाजे के खोलने पे कोई आवाज़ नहीं आता है। उसी प्रकार से जब वाल्व्स बंद होते हैं उसी तरह से साउंड प्रोड्यूस होता है। तो दो ये वाल्व एक साथ बंद होते हैं और ये दो वाल्व एक साथ बंद होते हैं, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है इनमें टाइमिंग का, जो कि आप पकड़ नहीं पाएंगे इतनी आसानी से। तो जब ये एक साथ सिस्टोल करता है, यानी कि जब ये सिस्टोल करेगा, वेंट्रिकल सिस्टोल करेंगे, तो इन दोनों को एक साथ बंद होना होगा, क्योंकि ये जो ब्लड फ्लो का डायरेक्शन है वो नीचे है, यानी कि वेंट्रिकल्स में आना है, वेंट्रिकल से आर्ट्रियम में नहीं जाना है। तो ये इसका जो वे बनाया गया है वो कि पल्मोनरी से होके जाएगा और इसका एओर्टिक से होके जाएगा, ऑर्टा से होके जाएगा। तो ये दो चीज़ हो गया, ब्लड अंदर आएगा, उसके बाद जब सिस्टोल होगा तब ये दोनों एक साथ बंद हो गए तो प्रोड्यूस होगा। यानी कि जो ये हार्ट साउंड होगा हमारा, जो हमारा ये हार्ट साउंड होगा वो कैसा होगा, कब प्रोड्यूस होगा, सिस्टोल ऑफ वेंट्रिकल, वेंट्रिकल के सिस्टोल पे प्रोड्यूस होगा। तो ये कैसा रहेगा, ये रहेगा लाउड रहेगा और लॉन्ग ड्यूरेशन का रहेगा। लॉन्ग ड्यूरेशन कैसा रहेगा, लॉन्ग ड्यूरेशन, लाउड एंड लॉन्ग ड्यूरेशन, लाउड एंड लॉन्ग ड्यूरेशन। तो ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है इसी के बारे में है कि ये सिस्टोल पे होगा, किसके सिस्टोल पे, जब वेंट्रिकल सिस्टोल करेंगे तो क्लोजर होगा माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल का, तब प्रोड्यूस होता है। तो ये आपने इतना समझा। और जो अगला पॉइंट है ये हमारा सेकेंड हार्ट साउंड, ये कब प्रोड्यूस होगा, ये प्रोड्यूस होगा इन दोनों के क्लोजर पे। इनका क्लोजर कब होगा, जैसे ही ये प्रेस हुआ, प्रेशर पूरा बढ़ा तो ये ओपन हुआ, ब्लड सारा बाहर गया, पल्मोनरी और ऑर्टा से ब्लड कहाँ गया, बाहर गया। जैसे ही ये डायस्टोल होना शुरू होगा, जैसे ही डायस्टोल होना शुरू होगा वैसे ही ये दोनों एक साथ बंद हो गए, क्योंकि अगर बंद नहीं होगा तो ऑर्टा का सारा ब्लड नीचे आएगा, एलवी में आएगा, पल्मोनरी का सारा ब्लड किस में आएगा, आरवी में आएगा। तो इसको हम लोग क्या कब प्रोड्यूस होने के लिए बोलते हैं, बिगिनिंग ऑफ बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकल डायस्टोल। वेंट्रिकल डायस्टोल की शुरुआत पे ही, जैसे ही वेंट्रिकल का डायस्टोल होना शुरुआत हुआ उसी समय ये हमारा क्या होगा, ये हमारा प्रोड्यूस होगा। कब प्रोड्यूस होता है ये हमारा, बिगिनिंग ऑफ, और ये बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकल डायस्टोल। डायस्टोल जैसे शुरू होगा वैसे होगा, जैसे ये लाउड था वैसे ये क्या होगा,
वैसे ये थोड़ा सा कम सुनाई देगा, और जो इसका ड्यूरेशन होगा वो कैसे होगा, शॉर्ट ड्यूरेशन होगा, शॉर्ट ड्यूरेशन का होगा और कम सुनाई देगा। तो ये आज हम लोगों ने समझा। और बाकी जो थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड होते हैं उनका कोई खास साउंड नहीं है जो कि आपको इस तरह से बताया जा सके क्लोजर पे होगा, ओपनिंग होगा। थर्ड हार्ट साउंड और ये है हमारा फोर्थ हार्ट साउंड। जो हमारा थर्ड हार्ट साउंड होता है, देखिए अगर किसी डिजीज़ में ये हमारा जब LV-RV ये स्टिफ हो जाता है, उस समय क्या होता है, जब ब्लड का फ्लो, जब पैसिव फ्लो आता है, यानी कि डायरेक्ट जो LA में ब्लड सर्कुलेट होकर जब LA में आता है, वो डायरेक्ट जब LV में आता है, उस समय एक हल्का सा मरमर की तरह सुनाई देता है, जो कि क्या होता है हमारा, वो थर्ड हार्ट साउंड होता है। स्टिफनेस की वजह से थोड़ा उसमें मरमर सुनाई देता है, और बाकी तेज़ी से आने की वजह से उसमें आवाज़ सुनाई देता है। और जो फोर्थ हार्ट साउंड है वो इस समय प्रोड्यूस होता है जबकि ये देखिए, जब ये भरता है यानी कि डायस्टोल में इसकी फीलिंग होती है, उस समय क्या होता है, सारा ब्लड किस में आता है, LV में, RV में आता है सारा ब्लड। तो एक टाइम होता है पैसिव फीलिंग के बाद एक्टिव फीलिंग होनी शुरू होती है, जिसमें क्या होता है हमारा आर्ट्रियम क्या होता है, आर्ट्रियम सिस्टोल करता है, और उसके प्रेशर से जो ब्लड आएगा उसके वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होगा थोड़ा बहुत, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फोर्थ हार्ट साउंड। तो ये टोटल था कि कैसे चारों हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं। तो आज हम लोगों ने ये एक समराइज करके एक छोटे रूप में समझ लिया कि चार हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस होते हैं। अगला मैं टॉपिक आपको पल्स के बारे में बताऊंगा, और पल्स कहाँ से लिया जाता है और पल्स होता क्या है इसके बारे में मैं बता दूंगा। तो आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।